आज हम बनाएंगे खांसी जुकाम की दवा घर पर ही। सबसे पहले एक कढ़ाई लें, उसमें 1 चम्मच घी डालकर बेसन को अच्छे से भून लें। भूनने के बाद गैस पर रखेंगे एक पतीली, उसमें डालेंगे 1 गिलास पानी, गुड़, थोड़ा सा डालेंगे काली मिर्च और उसमें थोड़ी सी डालेंगे अदरक। उसको अच्छे से बॉईल होने दें। इधर हमारा बेसन अच्छे से भून चुका है। जो पानी हमारा बॉईल हुआ है उसमें हम डाल देंगे और उसको अच्छे से घुमाएंगे ताकि इसमें कोई भी जो है लम्प्स ना बने, गांठें ना बने। उसको अच्छे से हम मिलाएंगे। चाहे तो इसमें हम थोड़ा सा और पानी भी डाल सकते हैं ताकि उसमें हमारे लम्प्स ना बने। अच्छे से उसको मिला के ये हमारी दवाई तैयार है। आप भी घर पर बनाएं।